यह है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स की बुक, जिससे हम मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड्स के नाम से भी जानते हैं, जो कि एक बैकबोन ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग एज वेल एज सिविल इंजीनियरिंग। थोड़ा सा कुछ चैप्टर्स भी दिखा देते हैं। मैकेनिकल वालों को भी पढ़ना पड़ता है और सिविल वालों को भी इसके कुछ भाग पढ़ने पड़ते हैं। बुक दिखाना था और क्या।